सुवैद बिन नौमान रदियल्लाहु ताला अन्हु ने बतलाया कि हम खैबर वाले साल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह जब सहबा में पहुँचे तो रसूल करीम ने हमें असर की नमाज पढ़ाई। जब नमाज पढ़ चुके तो आपने खाने मंगवाए, मगर खाने में सिर्फ सत्तू ही लाया गया, सो हमने उसको खाया और पिया। फिर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मगरिब की नमाज के लिए खड़े हो गए तो आपने कुल्ली की, फिर हमें मगरिब की नमाज पढ़ाई और नया वज़ू नहीं किया। सही बुखारी हदीस नंबर 215।